बेनाड्रिल सिरप एक कफ फॉर्मूला सिरप है जो खांसी, सर्दी, गले में दर्द में प्रयोग किया जाता है। यह डॉक्टर द्वारा 50 साल पुराना सिरप है। यह सिरप आप किसी भी सूखी खांसी में, गीली खांसी में प्रयोग करके आप ठीक कर सकते हैं। बच्चों को 1 साल से 12 साल के बच्चों को भी यह सिरप आप प्रयोग कर सकते हैं। 12 साल से अधिक व्यक्ति को 2 चम्मच सुबह और 2 चम्मच शाम को प्रयोग करना है। अधिक जानकारी के लिए डॉक्टर से सलाह लें।